हम अधूरे लोग हैं साहब। हमारी ना नींद पूरी है ना ख्वाब पूरे हैं। एक दिल है जो फिर किसी का हो नहीं पाया, और एक उम्र गुजर गई उसे भुला भी ना पाए। हमारी अब हर बात अधूरी है, हर मुलाकात अधूरी है। किसी की खामोशी थी जो सुन नहीं पाए, और किसी को कुछ कहना था वो कह नहीं पाए। अब बस एक हिचक सी रहती है लबों पर, एक हिचक जिसको लफ्ज मिल नहीं पाए, और बस अधूरे रह गए साहब। हमसे क्या दिल लगाना।